मसला था कि ये गाड़ी मिसफायर कर रही थी। तीन नंबर का सिलेंडर इसका मिसफायर कर रहा था, जिसकी वजह से गाड़ी का इंजन बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन कर रहा था। प्लग इसके हमने निकाले हैं, इसकी 3 नंबर की कॉइल शॉर्ट थी, हमने न्यू इंस्टॉल की है और तीनों प्लग इसके न्यू इंस्टॉल किए हैं। बिल्कुल एंड हो चुका था प्लगों का। इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह लगा के हम इसका रोड ड्राइव टेस्ट के लिए निकले हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी हमारी बिल्कुल ओके हो चुकी है, बिल्कुल स्मूथ चल रही है, कोई किसी किस्म की मिसिंग वगैरह नहीं है। एसी को हमने फुल पे किया हुआ, ये देख सकते हैं। और गाड़ी की फ्यूल एवरेज भी चेक कर सकते हैं। हमारी गाड़ी की एवरेज भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ओके हो चुकी है। ये गाड़ी पहले 7-8 किलोमीटर एवरेज कर रही थी, एक सिलेंडर नहीं था इसका काम कर रहा। अल्हम्दुलिल्लाह अभी इसकी एवरेज भी बिल्कुल ओके हो चुकी है, ये देख सकते हैं। बढ़ रही है, 10 के ऊपर आ चुकी है, 10.1 हो चुकी है इसकी, अभी और ज़्यादा ऊपर होगी, ये देखेंगे। एवरेज हमारी 13 से 14 15 से 16 किलोमीटर तक जाएगी इंशाल्लाह ताला। ये देख सकते हैं आहिस्ता आहिस्ता एवरेज इसकी बढ़ रही है, 11.4 हो चुकी है। हो चुकी है। अल्हम्दुलिल्लाह रोड ड्राइव टेस्ट हमारा कंप्लीट हो चुका है। वर्कशॉप पहुंच चुके हैं, वर्कशॉप के पास पहुंच चुके हैं। अभी हम आपको दिखाएंगे वर्कशॉप का। कासिम ऑटो EFI वर्कशॉप पिंडी बाईपास गुजरांवाला। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन वाले बटन पे क्लिक करें। हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुँचे।